अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फैसल फ़ारूक। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल फैसल ऑटो वर्क्स। फैसल ऑटो वर्क में नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हर नई आने वाली जो इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो है वो आप तक पहुंचती रहे। ये देखें, ये एक 100 की फ्री गरारी, जिसको क्लच गरारी बोलते हैं, फ्री गरारी, उसको हमने रबटें चेंज करनी है और रबटें हमने चेंज करके वो जेन्युइन तरीके से लगानी है। पहले भी हमारी वीडियो है, लेकिन हमने वो दूसरी साइड से जो रबटें डाली हैं वो ज़्यादा मजबूत होती हैं, लेकिन कुछ भाइयों के कमेंट से ये उल्टी हैं। आपने सीधे हाथ में इनको डालना है। ये सीधे हाथ में हम इसको डालते हैं। ये वीडियो सीधे हाथ में डालने की है, लेकिन इसकी वो उतनी पायदारी नहीं होती है। इसमें ये ऊपर वाला जो सिल्वर है उसके टूटने के चांस भी होते हैं, लेकिन जो दूसरी साइड से होती है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, वो अच्छी होती है, कोई उसकी फ़िटिंग में फ़र्क नहीं आता। लेकिन ये जो हम इसकी फ़िटिंग कर रहे हैं, जो जेन्युइन तरीके से कर रहे हैं, आपने इसकी जो रिबटें हैं पहले प्रोसेस में, उनके ऊपर आपने सेंटर में संतर लगा लेना है। उसके बाद आपने संतर लगाने के, ये देखें, ये संतर इसके बिल्कुल सेंटर में 6 रिबट जो लगी हुई थी उनके मैंने लगा दिए हैं। उसके बाद आपने इसके बिल्कुल सेंटर में कोई चीज़ नीचे रख के आपने इसमें ड्रिल लगाना है। ये ड्रिल आपने लगाना है तकरीबन 4 mm का। ये 4 mm का जो ड्रिल है इसके बिल्कुल सेंटर में लगा के सिर्फ आपने इसकी इतनी ही कटाई करनी है जो सिल्वर के अंदर तक कट जाए, क्योंकि ये इसकी प्रेसिंग जो होती है वो सिर्फ इतनी जगह पे होती है। ये आपने इतना लगाना है और लगाना बिल्कुल सेंटर में है और साइड में नहीं लगाना। अगर सिल्वर इस साइड में सुराख हो गया तो बाद में इसकी प्रेसिंग मुश्किल हो जाएगी। आपने बिल्कुल सेंटर में इसका जो है वो संतर लगा के इसको सेंटर में सुराख लगाना है और जितना सिल्वर है तकरीबन उतना सुराख लगाना है। लगाने के बाद आपने इन तमाम जो रिवटें हैं उनको निकाल लेना है। ये देखें, ये ऐसे कोई चीज़ नीचे रख के आप इसको बिल्कुल सीधा उसके ऊपर बैठा के ड्रिल के साथ बड़े आराम से इसके सुराख लगा सकते हैं। और सुराख आप लगाएंगे, जो रिबट है वो उस जितनी प्रेसिंग है उसकी वो कट जाएगी और नीचे बड़े आराम से जो निकल जाएगी। ये 4 mm का जो ड्रिल है वो इसमें थोड़ा पकड़ के लगाना पड़ेगा, क्योंकि ड्रिल छोटा होने की वजह से इधर उधर थोड़ा घूम सकता है। ये इस हिसाब से आपने ये तमाम की तमाम जो रिवटें हैं वो ऐसे काटनी है और स्लो स्पीड ड्रिल में चला के आप इन तमाम रिवटों को काट लें सेंटर में होल लगा के। उसके बाद आप इन तमाम जो रिवटें हैं उनको बाहर निकाल लें और नई रबट डाल के जो नई रिवट हैं वो आपने जैसे ये जेन्युइन की लगी हुई है इस हिसाब से आपने उनको लगा के ऊपर से हल्की सी इसकी प्रेसिंग करनी है। और जब ये पूरी अपनी जगह पे तमाम की तमाम बैठ जाएं तो फिर आपने इसको थोड़ी प्रेसिंग करके और अपनी जगह पे बिठा देना है। और ये आप होल जो लगाएंगे, अगर वो होल किसी साइड में सिल्वर को कट गया तो आपकी प्रेसिंग ना हुई, खुदा न खास्ता अगर इसमें जो रिवट है वो निकल गई तो ये बाकी जो साथ वाली गरारी है उसको ख़राब कर सकती है, उसके साथ टच हो जाएगी और साथ में वो क्लच बक्से के साथ भी टच होगी। इसलिए आपने जो प्रेसिंग करनी है इस हिसाब से करनी है कि वो दोबारा रिवट अगर हिल जाए तो कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन बाहर ना निकले, बल्कि तो वो हिलनी भी नहीं चाहिए, अपनी जगह पे इस तरह प्रेस हो जाए। और ये देखें, ये हमारी जो रिवटें हैं तकरीबन सारी की सारी कट गई हैं, एक रिवट बाकी है। जैसे ही वो कटेगी इसका अगला प्रोसेस हम इस रिवटें जो हैं इनको निकालेंगे बाहर। और जैसे ही ये बाहर निकलेंगी, कोई भी स्टील का किल ले लें, कोई बारीक ड्रिल ले लें, वो बारीक ड्रिल से इसको हल्की सी आप चोट लगाएं, नीचे कोई चीज़ रख के, ये बड़े आराम से निकलती जाएंगी। ये इसकी जो फिटिंग है वो जेन्युइन फिटिंग जिस तरह की हुई होती है ये उस तरह फिटिंग है। जो दूसरे वाली है ऊपर से उसके जो हेड है वो ग्राइंडर से काट के आप उसको दूसरी साइड में निकाल लें, वो भी बेहतरीन तरीके से निकल जाती है। ये गरारी इसके अंदर ही चलनी होती है, ये उल्टी सीधी हो, रिवट लगी हुई हो, इसकी कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन ये अच्छे तरीके से लगनी चाहिए और ये निकलनी नहीं चाहिए। इसकी प्रेसिंग अच्छी होनी चाहिए और असल में मकसद इसका होता है कि इसकी जो हमने प्ले होती है, जो आवाज़ होती है वो ख़त्म करनी होती है। अगर ये रबटें
मुबलैल लगने की वजह से, गर्म मुबलैल से ये आस्ता आस्ता हार्ड हो जाती हैं, जिसकी वजह से ये सिकुड़ जाती हैं और इनमें प्ले आ जाती है और गरारी एक अजीब सी आवाज़ निकालती है। और मोटरसाइकिल स्टार्ट हो तो एक गूंज सी आती है, वाइब्रेशन सी आती है, जिस तरह उसका राड है उसकी आवाज़ आ रही है। ये देखें, ये आपने इस तरीके से ये तमाम की तमाम जो इसमें रिवटें लगी हुई हैं, जिनके आपने हेड काटे हैं ड्रिल से, उनको आपने इस तरह नीचे निकाल लेना है। कोई चीज़ नीचे रख लें। वो नीचे रखने के बाद ये देखें, ये मेरे पास एक बड़े वाले बैरंग की कोन है अंदर वाली, मैं तो उसके ऊपर रख के ये ऐसे, ये मेरे पास एक टूटा हुआ ड्रिल है 3 mm का, उससे मैं ये निकाल रहा हूँ। ये देखें, ये तमाम की तमाम जो रिवटें हैं एक एक करके ये नीचे निकल रही हैं। जैसे ही ये तमाम की तमाम निकल जाएं तो आप इस गरारी को खोल सकेंगे। और ये जहन में रखें कि ये आपने इसको चोट इस हिसाब से लगानी है ये सिल्वर इसका ना टूटे। ये अगर खुदा न खास्ता टूट जाए तो अब तो ये मार्केट में दस्तयाब है, लेकिन पहले पहले ये मार्केट में मिलता ही नहीं था। ये पूरी की पूरी गरारी ही परचेज़ करनी पड़ती थी। लेकिन जो भी आप इसको निकालें तो इस हिसाब से निकालें कि ये टूटने ना पाए, और एक एक करके ये रिवट है जो अपनी वो आप निकाल लें। ऐसे ही आप इसको हल्की हल्की ठोकर लगाते जाएं और ये नीचे निकलती जाएगी। ये देखें, और ये जो पूरी की पूरी रिवट है वो निकलेगी। उसके बाद आपने जैसे ये पहले रिवट लगी हुई है उसी हिसाब से लगानी है। और ये कुछ दोस्तों के बार बार कमेंट आ रहे थे, भाई साहब जेन्युइन तरीके से करें, आप उल्टी साइड से रिवटें डाल रहे हैं। ये उन भाइयों के लिए है जो ये इस तरह की इसकी फ़िटिंग जानना चाहते हैं, ये कैसे की जाती है, ये आपके सामने है। और दोस्तों से गुजारिश है जो हमारे चैनल में अभी आए हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फैसल ऑटो वर्क को सब्सक्राइब करें ताकि हर जो नई आने वाली वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये देखें, ये इसकी तमाम रिवटें निकलने के बाद ये इसकी जो बाहर वाली लोहे की जो प्लेट होती है वो भी नीचे निकल गई है। उसके बाद हमने ये तमाम जो पुरानी इसमें रबटें हैं वो निकाल लेनी है और ये नई रबटें इसमें डालनी है। ये देखें, ये काफ़ी हार्ड होने की वजह से सिकुड़ गई हैं और जिसकी वजह से इसमें प्ले आ गई थी और इंजन एक ख़ास किस्म की जो आवाज़ वो पैदा कर रहा था। ये देखें, ये हमारी तमाम की तमाम जो रबटें हैं वो हमने इसमें से निकाल ली हैं। और निकालने के बाद उसमें हम ये नई जो रबट हैं वो डालेंगे। ये हमारे पास जो नई रबट हम लेके आए हैं ये ISH मलेशिया की है, वो हम इसमें फ़िटिंग करेंगे नए वाले की। और सीधे रुख पे आप इसकी फ़िटिंग करके इसको आपने प्रेसिंग करना है। ये देखें, ये आपने जो सिल्वर है उसमें गरारी को बिठा के उसके बाद आपने वो एक एक जो रबट है उसमें प्रेस करके लगानी है। ये पहली वीडियो में मैं बता चुका हूँ कि आपने जो इसमें रबट इस्तेमाल करनी है वो आप थोड़ा प्रेस करके लगाएं तब लगनी चाहिए। अगर वो कुछ साइज़ रबटों के होते हैं तो आप डालें, वो इजीली इसमें डल जाएंगे, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि वो जैसे ही चंद दिनों के बाद ही उनमें गर्म मुबलैल लगेगा और वो इतनी सिकुड़ जाएंगी पहले लूज़ होने की वजह से वो, और जब सिकुड़ेंगी तो उसमें फिर वैसे ही प्ले आ जाएगी। ये रबटें आपने लगानी हाथ से है लेकिन दबा के प्रेस हो के इसमें लगनी चाहिए। ये इस तरह का साइज़ हो। अगर लूज़ साइज़ इसमें आराम से डल जाए वो रिवटें इसमें ना डालें, क्योंकि वो लगाने का इसमें फ़ायदा नहीं है। ये तो मार्केट में हज़ारों के हिसाब से कंपनियां हैं जिनकी ये रिवटें आ रही हैं, लेकिन जो साइज़ आपने इस्तेमाल करना है वो आपने इसमें दबा के लगनी चाहिए, वो साइज़ इस्तेमाल करना है। तब जाके इसकी जो गूंज है वो इसमें जो प्ले पैदा हो गई थी वो ख़त्म होगी। ये देखें, ये हमारी प्लेट है जो हमने निकाली है। ये ग्राइंडर नहीं लगाई लेकिन ये हमने वो ड्रिल लगा के निकाली है, क्योंकि एक काम का जो है 100 तरीका होता है। जिस तरीके से भी आप करें उसको, लेकिन वो कामयाब होना चाहिए। उल्टा हो सीधा हो उसमें कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जो सीधी ही फिटिंग होती है, लेकिन ये गरारी है, इसको आप दूसरी साइड से रिवट लगाएं तो तब भी ये बेहतरीन इसकी फ़िटिंग होती है।
ये आपने नीचे से जो पहले जेन्युइन रिवटें लगी हुई थी उस साइड पे आपने रिवटें लगा के इसको ऊपर से प्रेस करते जाना है। ये देखें, आपने छोटे से छोटा हैमर इस्तेमाल करना है। और ये देखें मेरे पास कितना छोटा हैमर है। छोटे से छोटे हैमर से जब आप इसकी प्रेसिंग करेंगे तो ये बहुत अच्छे तरीके से ऊपर से प्रेसिंग होगी। अगर ज़्यादा आप बड़े हैमर से चोट लगाएंगे, जो रिवट है वो टेढ़ी हो जाएगी और टेढ़ी होने की वजह से उसकी प्रेसिंग भी नहीं होगी और जो सिल्वर है वो भी टूट जाएगा। इसलिए आपने इसमें छोटे से छोटा हैमर इस्तेमाल करना है और हल्की हल्की ठोकर से आपने इसकी प्रेसिंग करनी है ताकि जो रिवट टेढ़ी ना हो और इसकी प्रेसिंग अपनी जगह पे अच्छे तरीके से हो जाए। और ये आपने थोड़ा हैमर को घुमा के चारों साइडों पे हल्की हल्की ठोकर लगाएं तो ये ऊपर से लोहा इतनी आसानी से फैल जाता है कि इसकी प्रेसिंग बिल्कुल एक हेडनुमा बन जाती है। ये देखें, ये हमारी जो प्रेसिंग है वो कंप्लीट है और ये एक रिबट बाकी है, वो लगा के हम इसको, उसके बाद हम इसको अच्छे तरीके से ऊपर से प्रेसिंग कर देंगे इसी छोटे हैमर से। और ये हमारी जो गरारी है वो तकरीबन हमारी तैयार हो जाएगी। ये देखें, ये हमारी प्रेसिंग उसके ऊपर बिल्कुल कंप्लीट हो गई है। और उसके बाद हमने इन तमाम को हल्की हल्की चोटें लगा के अपनी जगह पे अच्छे तरीके से प्रेस कर देना है ताकि ये अपनी जगह पे अच्छे तरीके से बैठ जाए। और ये सीधे हाथ की प्रेसिंग है। ये देखें, ये जेन्युइन की तरह जो रिवटें पहले लगी हुई थी उसी तरह से ये रिवटें आपको नज़र आ रही हैं। ये गरारी भी रिपेयर हो गई है और इसमें नई रबटें डाल के ये आप इस तरह भी इसकी रिपेयरिंग कर सकते हैं। अगर आप इस तरह से चाहें या दूसरी तरह से चाहें, ये गरारी आपकी तैयार है, ये बिल्कुल कंप्लीट है जेन्युइन तरीके से। अगर आपको ये मेरी फिटिंग अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हर जो नई आने वाली इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो है वो आप तक पहुंच सके। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई मालूमात के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।